स्वामी जी, खर्राटा ये भी बड़ा परेशान करता है। अब आप ट्रेन में तो सफ़र करते नहीं हैं, हम लोग अक्सर ट्रेन में जाते तो ये मुश्किल झेलते हैं कि पड़ोसी सो गया है और हम सारी रात जाग रहे हैं। अब मेडिकल साइंस के मुताबिक स्वामी जी, मोटापा, स्मोकिंग और एलर्जी की वजह से खर्राटे आते हैं। अब स्लीप एपनिया तक की समस्या लोगों को इसमें हो सकती है। तो खर्राटे से क्या निजात मिल सकती है किसी को, अगर किसी को खर्राटा आता है? खर्राटे के लिए 3 उपाय छोटे छोटे हैं। एक तो ये सिंहासन 5 बार सिर्फ कि 5 मिनट तक करवा देते हैं। खर्राटे के लिए, थायराइड के लिए, स्टोनसिल के लिए, कफ कोल्ड के लिए भी। दूसरा ये, तीसरा ये मत्स्यासन, ऐसे ये अच्छा है। त्रिकुटा ले ले, पंचकोल का काढ़ा पी ले, और सिर मंदाकिनी में दूर हो जाते हैं, कफकोट में दूर हो जाता है। फिर ये सर्वांगासन, फिर ये हलासन, और जो है ओबेसिटी के लिए तो जैसे एक तो ये अभ्यास बताया, और फिर एक ये लंबा करें। और हाँ देखो, फिर मेदो और वेट को लौकी के जूस के साथ ले लेना। लौकी का जूस, बीपी हो तो मुक्तावटी हो उसी से ले लो, और कोलेस्ट्रॉल हो तो लिपिडोम इसी के साथ ले लो। हार्ट की प्रॉब्लम हो तो कार्डियोगेट या हृदयामृत इसी के साथ ले लो। प्रोस्टेट की प्रॉब्लम हो तो प्रोस्टेट, स्किन की प्रॉब्लम हो तो कायाकल्प, डर्माग्रेट, सरोगेट या ग्रिड इसी के साथ ले लो। और वेट के लिए तो ये 3 अभ्यास अद्भुत है, रोज करवा ही देते हैं हम। और इसको धीरे धीरे करके लोग अब इसका अभ्यास बढ़ा दे रहे हैं, और खुद देख रहे हैं घर में ही 250 ग्राम, 500 ग्राम, और जो पूरा डाइट आदि फॉलो करते हैं, अनाज, नमक, मीठा आदि बंद कर देते हैं, और वेजिटेबल डाइट पर, फ्रूट्स पर आ जाते हैं। तो अर्धरासन, पादवृत्तासन, फिर चक्रिकासन लंबा करके घर बैठे आधा आधा 1-1 किलो वजन कम कर लेते हैं। अप्रतिम है ये सब। अब स्वामी जी, क्योंकि हम ये जानते हैं कि प्राणायाम की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है अच्छी नींद के लिए, तो हर दिन रात को सोने से पहले अगर अच्छे से अनुलोम विलोम भी कर लिया जाए तो ना नींद में बोलने की आदत रहेगी और ना टहलने की आदत रहेगी। तो प्राणायाम की जिम्मेदारी हम तीनों लड़कियां यहाँ उठा लेते हैं।